हेलो गाइस, आज हम आ चुके हैं फिर से हमारे वही तो जगह मतलब आज हम आ चुके हैं फेस कैम वीडियो के साथ। और आज हम करने वाले हैं एक एयरप्लेन क्राफ्ट। ये वाले बुक में सब कुछ लिखा है, आपको पहले ही खुलने मिल जाएगा। तो ये कितने पार्ट से क्या है, क्या क्या चीज़ें हैं, और फिर आता है हमारे मैनुअल्स। इनको देख देख के ही हम बनाएंगे और हम ये वाला बनाने वाले हैं। और हाँ, थैंक यू फॉर 29 सब्सक्राइबर्स। सर इस बार का सब्सक्राइब एम है 21 सब्सक्राइबर्स। चलो, और लाइक से 500 लाइक्स। चलो, और हाँ, ये मुझको थैंक यू, ये मैंने ख़रीदा है पूरा 2000 का। इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। चलो, ओ भाई, 4 ट्रकर्स का हेडफोन थे, 4 ट्रकर्स का। वो पहन के तो ओ भाई बहुत ही अच्छा है। और उसके साथ एयरप्लेन्स के मॉडल के साथ हमें देता है ये स्क्रू का हैंड बोल्ट इस बॉक्स के, और ये पाना, और ये क्या मुझे पता नहीं है, तो इसको हम साइड में रखते हैं। और इधर बहुत कुछ है, बट अनबॉक्सिंग हम बाद में करेंगे। जो बोट ट्रकर्स का दिखाना था मैंने दिखा दिया। हाँ, ट्रकर्स है भाई, वो ट्रकर्स। अभी हम बनाने वाले हैं, शुरू करते हैं। इसको मैंने नीचे रखा था, इसको ऊपर उठाने दो, फिर बात करता हूँ। तो भी सारी चीज़ें हमारा इधर है, तो आप सब देख सकते हैं। चलो, शू बनाना शुरू करते हैं। जैसे कि आप सब देख सकते हैं इस पहले मॉडल को। पहले मॉडल में बोला है, ये देखिए, ये विजिबल है कि ना मुझे पता नहीं। हाँ, जैसे कि ना पहले मॉडल में आप सब ये क्यों हो रहा है, एक मिनट रुकिए। जैसे कि ना आप सब देख सकते हैं, मैंने बॉक्स से सारा चीज़ें नमा दिया क्योंकि ये हो नहीं रहा था मुझसे। जैसे कि ना आप सब देख सकते हैं, पहले ही आपके पास क्या विजिबल है, विजिबल आ रहा है। देखिए, यहाँ पे हमें कुछ ये 3 वाला ऐसे लगेगा। ओ इधर है, ओ हाँ, ये लगेगा, ये वाला। फिर इधर पूरा का पूरा 9 ब्लॉक्स का एक स्टिक मतलब बहुत बड़ा छड़ी लगेगा। ये 9 का है, 9 का। फिर आता है हमारा 7 ब्लॉक मतलब 7 गैप्स का एक छड़ी लगेगा। हाँ, ये 7 ब्लॉक का है। और लगेगा हमें यहाँ पे 3 का छड़ी। लेकिन आप सब देख सकते हैं मेरे पास ये 3 वाला का छड़ी है। अभी इसको जैसे नट बोल्ट्स लगाने बोले हैं, वैसे हम नट बोल्ट्स लगाना शुरू करते हैं। जैसे कि ना बोला था इसके अंदर होते हैं, अभी इसको हम खोलने वाले हैं। चलो, ये थोड़ा सा मुश्किल है, बट मैं कर लेता हूँ। बना रहा हूँ, रुको रुको, जरा सब्र करो।
बेटा क्या देखता है? तो हमको ये ऐसा लग रहा था, पूरा बनाने के बाद ऐसा लगेगा। और एक पीस बना के हम जल्दी से आते हैं। हम बना चुके हैं और एक पीस। ये हमने दोनों पीसेस बना लिए सेम टू सेम। अभी हम देखते हैं नेक्स्ट स्टेप। नेक्स्ट स्टेप में हमको थोड़ा सा इफिशिएंसी मोड पे जाना पड़ता है। जैसे कि आप सब देख सकते हैं, सेकंड में ये मेरा दिमाग का धजिया खा जाएगा। सेकंड में यहाँ पे 3 ऐसे लगेंगे, पहले ऐसे 3 लगेंगे, ये एक मिल गया और ये दूसरा मिल गया, ये तीसरा, ये हमारा 3 का गिर गया एक। तो यहाँ पे 3 है और फिर क्या लगेंगे? नहीं, 4 ऐसे 3 लगेंगे। ठीक से नोटिस करने के बाद ये देख, और एक लगेगा भाई, और एक। हाँ, मिल गया, ये 4 नंबर। और फिर लगेंगे हमें अभी फिर से हमें लगेंगे ये 3 वाला डंडी 2, जो कि ना हमें मिल गया है। अभी हम जल्द से बना लेते हैं। ये लिटिल बिट ऑफ हार्डर होने वाला है। चलो तो देख के बनाना पड़ता है। मैं उतना भी प्रोफेशनल नहीं हूँ। हाँ, पहले इसको ऐसे रखना पड़ता है, फिर दूसरे को उसके ठीक ऑपोजिट डायरेक्शन में रखना पड़ता है, और फिर क्या, फिर हाँ, फिर ये हमें जो 3 वाला मिला था ना, इस 3 वाले को ऐसे करके ये वाले को इसके साथ ऐसे जुड़ना है, जो कि ना बहुत हार्ड है, बट अपुन करके दिखाएगा। अपुन तो अपुन होता है। घुस जाना, घुस। हाँ, घुस जा। शिट, हाँ, अबे शिट यार। अपुन है, बट अपुन क्यों नहीं कर पा रहा मुझे पता नहीं। हार्डर। कोई कमेंट्स क्यों नहीं करता है चैट में? कमेंट्स मुझे थोड़े से कमेंट्स चाहिए। नेक्स्ट क्या करूं? अभी दूसरे पीस को इसके साथ अटैच्ड करना है, जो ना और हार्डर होने वाला है। मुझे पहली बार कर रहा हूँ, पहली बार में सब कुछ हार्डर ही होता है।
कोई मुझे पागल मत बोलना। ओ भाई हार्ड हो रहा है। ये तो अभी शुरुआत है, अभी असली फिल्म तो बाकी है मेरा। वो रेंज किधर गया? हाँ मिल गया। सिस्टम को टाइट करना है। मेरे करने पे मैं ही पानी फेर रहा था। हाँ ये थोड़ा सा ही हुआ है दूसरे स्टेप का, मतलब दूसरे तीसरा स्टेप का। ये बाकी का ये 4 अभी मुझे इनपुट करना है। जो भी ये फर्स्ट टाइम कर रहा है, मैंने 3rd स्टेप भी कंप्लीट कर लिया। अभी 4th स्टेप गिर गया। उठा लिया। चलो अभी 4th स्टेप में वो और हार्ड है। पीस नहीं मिल रहा। हाँ मिल गया। उसके लिए हमें अभी करना पड़ेगा, अभी इसको नीचे से ऐसे करके जोड़ना पड़ेगा। लिटिल बिट ऑफ हार्डर है, फिर भी कर लेंगे। घुसा दिया। फोर्थ स्टेप को करने के बाद मिलता हूँ, क्योंकि अभी मैं स्टॉप करूँगा। हमने 4th स्टेप भी कर लिया है। जैसे कि आप सब देख सकते हैं, ये पीछे ये स्टिक हो गया, ये ऐड हो गया, और मेन पार्ट में कुछ भी नहीं हुआ। सो अभी हम 5th स्टेप करने वाले हैं। 5th स्टेप में इसके भी विंग्स लगाने पड़ेंगे। 5th स्टेप में जिसकी जगह में लगा गया। इसके लिए हमें लगेगा ये वाला पीस 2। हाँ मिल गया। और लगेगा ये वाला पीस 2। सो अभी हम करने वाले हैं, मुझे पता नहीं क्या है।
अभी हम करने वाले हैं ये वाला चीज़, विंग्स। तो फिर हमने हमारा 5th पार्ट भी कंप्लीट कर लिया। अब इसके विंग्स आने शुरू कर दिए। थोड़ा सा प्लेन लग रहा है बट इसे हम और मॉडिफाई करते हैं। अभी है 6th स्टेप। ठीक है, ये 6th स्टेप है। सो अभी के लिए पार्ट 1 इधर ही शेष होता है, ख़त्म होता है। फिर कभी और कर लूँगा ये 6 स्टेप तक, पार्ट 1 ख़त्म। मैं जल्दी से फिर आऊँगा पार्ट 2 के साथ। अभी के लिए बाय बाय।